আপনারা দেখছেন এস আর টোয়েন্টি নিউজ বিকাশ কেন্দ্র আজ থেকে নয় গত তেত্রিশ বছর ধরে এই কাজ করে আসছে এবং ইন্দিরা বিকাশ কেন্দ্র একটা সমাজ সেবা সংস্থা আর সন্তোষ মিশ্রের তত্ত্বাবধানে এই কর্মকাণ্ডের তৈরি হয়ে থাকে প্রত্যেক বছর এখন আপনারা দেখছেন এখানে রাজনৈতিক সামাজিক কেন্দ্রবিন্দুর সঙ্গে যুক্ত বিভিন্ন নেতা নেত্রীরা এখানে এসে উপস্থিত হন এবং একটা মধ্যে কম্বল বিতরণ থেকে শুরু করে বিভিন্ন জনহিত কাজের সঙ্গে ইন্দিরা বিকাশ কেন্দ্র যুক্ত আছে সারা বছর এরা এই কর্মসূচি করে আজ শ্রীমতী ইন্দিরা গান্ধীর আমাদের যিনি প্রধানমন্ত্রী ছিলেন ত প্রধানমন্ত্রীর জন্মদিন সেই জন্মদিনকে কেন্দ্র করে যারা প্রত্যেক বছর অর্থাৎ তেত্রিশ বছর ধরে এই কর্মশালার আয়োজন করে এসেছে আর আমরাও বলি রাজনীতির উদ্দেশ্যে ভারতবর্ষের মানুষ সকলে বলে যে আপনার চাঁদ সুরাজ রায়গা ইন্দিরা তারা নাম রায়গা ইন্দিরা গান্ধী ভারতবর্ষকে অনেক অনেক আগে বিশ্বের দরবারে প্রতিষ্ঠিত করেছিলেন সেই ইন্দিরা গান্ধীকে আমরা যেই যেখানেই থাকি না কেন ইন্দিরা গান্ধীকে শ্রদ্ধায় মুখর হয়ে যায় উনিশশো সালে তার জন্ম আজকের দিনে এবং একটা অসম শক্তির আতাতে তার মৃত্যু হয়েছিল নিজের বাড়িতে দেহরক্ষীর বলবো এই গান্ধী পরিবার বা গান্ধী সারা ভারতবর্ষের মানুষের জন্যে দেশের জন্য যে দৃষ্টান্ত স্থাপন করেছে দেশকে অগ্রগতির ভূমিকা নিয়ে গেছে আমাদের সকলের উচিত এক বাক্যে ইন্দিরা গান্ধীর नमन करा शुद्ध करा एवं जो तो दिन हमला थक बो तो आज दिन श्रद्धा कर बो बेटाई आप लोगों को बधाई जो आप हमारी संस्था को सुशोभित करने चाहे मीडिया के द्वारा चाहे आप खुद के द्वारा आए हैं हमारी संस्था जो है विगत 32 वर्षों से सेवा का कार्यक्रम यानी कि सेवा का विकास ये कार्यक्रम करते आ रहे हैं उन्नीस में हमारी संस्था की स्थापना दिवस थी हम लोग का लक्ष्य इंदिरा विकास केंद्र का यही है कि समाज के अंदर कुछ अच्छा कार्य संगठन के द्वारा किया जा सके जिसके अंदर में हम लोग विगत वर्षो से सात से आठ कार्यक्रम करते आ रहे हैं रक्तदान शिविर कंबल वितरण व्हील चेयर ट्राई साइकिल हेल्थ चेकअप कैंप कैंसर अवारनेस हम लोग की कई तरह के कार्यक्रम थे नारायण सेवा जो लास्ट में होता है इसका उद्देश्य यही था कि हमारी संगठन आपस में बनी रहे और हम लोग इस संगठन के द्वारा समाज में कुछ सेवा का कार्यक्रम करें इंदिरा गांधी जो थी ये केवल भारत की नेत्री नहीं थी ये विश्व की नेत्री थी एक लेडीज आयरन इन्हें कहा गया है रविन्द्रनाथ टैगोर ने इन्हें प्रदर्शनी इंदिरा गांधी कहा था उनका ये आवाज था कि मानव सेवा सबसे बड़ी सेवा है अगर भारत का विकास हमारे देश का विकास करना है तो आपस में हम एक दूसरे का सेवा एक दूसरे को सेवा के माध्यम से पहचाने हमारी जो संस्था है ये हमारे संगठन का मुख्य रूप है हमारे संगठन में अगर हमारे साथी हमारे साथ नहीं होते तो इंदिरा विकास केंद्र उन्नीस से लगातार ये कार्यक्रम नहीं कर पाती ये कार्य जो है इनके बिना नहीं हो पाता आप ये जो देख रहे हैं रक्तदान में खुद विगत 19 वर्षो 20 वर्षो से रक्तदान दिया अब मेरा उम्र 60 का होने जा रहा है मेरे रक्त को इन्होंने मना कर दिया कि नहीं ले पाएंगे फिर भी हमारे संस्था में जो सदस्य हैं उन्होंने आज भी रक्त का दान किया है लोगों में हम लोग सेवा का ये कार्यक्रम कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि हम लोग जब तक सांस हमारे शरीर में है अगर ये कहा जाए कि मेरे शरीर में अगर रक्त का बूंद है तब तक हमारी ये संस्था का कार्यक्रम चलते रहेगा और हो सकता है समाज के अंदर में कभी वीरभूम कभी शांति निकेतन हमारे यहाँ एजुकेशन एड की भी व्यवस्था है बर्दवान यूनिवर्सिटी में कुछ बच्चे पढ़े तो मुख्य उद्देश्य यही रहा कि हम लोग अपने संगठन के माध्यम से समाज के अंदर में देश के अंदर में कुछ न कुछ अच्छा कार्यक्रम करें और इसे देख के लोग आगे कुछ अच्छा कार्यक्रम कर सके देखो इंदिरा गांधी जन्मदिन है ये अनुष्ठान इंदिरा गांधी নিজের রক্ত দিয়ে ভারতবর্ষের এক করে রেখে গিয়েছিলেন আজকে এই আমাদের যে রক্তদাতারা যারা রক্ত দিচ্ছেন আজ এরা এই মহাবীর বিকাশ এদের যে ইচ্ছে এবং সন্তোষজি এই যে সবাইকে একত্রিত করে রক্তদান ইন্দিরা বিকাশ যে একটা সংগঠন সেই সংগঠনের মধ্যে দিয়ে তারা যেমন ইন্দিরা গান্ধীকে মনে রাখে সঙ্গে সঙ্গে পাড়ার সবাইকে ইন্দিরা গান্ধী যান কোরবানি দিয়ে দেশকে এক রেখে গেছেন এনারা নিজেদের অর্জিত রক্ত দিয়ে পাড়ার প্রতিবেশী সবাই যাতে সুস্থ থাকেন তার প্রচেষ্টা করেন এই রকম মহৎ কাজ নিশ্চিতভাবে আমি সন্তোষ মিশ্রজিকে অভিনন্দন জানাবো এবং তার যেই সংগঠন এটা একদিন দুদিন নয় আমি বহু বছর আসছি আমি প্রদেশ কংগ্রেসের সভাপতি দেশ সঙ্গে আসতাম আর আজকে আমি নিজে প্রদেশ সভাপতি হিসেবে এখানে উপস্থিত হতে পেরে সন্তোষ ভাইয়াজি কাসাদ মিলকে এ খুনদান जो एक प्रोग्राम है ये प्रोग्राम का भाग लेने के लिए मैं बहुत खुश हूँ रक्त तो हमारा एक सौ एक ऐसे एक होता था अभी तक तो यहाँ पे फिफ्टी के करीब हमारे यहाँ संस्था में लोग दिए हैं और हमारे यहाँ हजारों कंबल का वितरण होता है जो कूपन के माध्यम से होता है हेल्थ चेकअप कैंप होती है जिसके अंदर में कई तरह का शारीरिक सेवाएं दी जाती है इसके बाद व्हील चेयर ट्राई साइकिल आपने देखा व्हील चेयर ट्राई साइकिल तो हमारे यहाँ सात आदमी का भी आया है जिसके अंदर में हमारे यहाँ जाके भी पहुंचाना पड़ता है उनके यहाँ वो विकलांग होते हैं या वो उन, उन नहीं चल पाते हैं तो उनके यहां जाके हमारा साइकिल पहुंचाना पड़ता है पेपर के माध्यम से हम उन्हें देते हैं और ये सब कार्यक्रम आप देख रहे हैं और नारायण सेवा जो है इसके अंदर में शायद आप लोगों ने देखा होगा अंदर लोग बोलते हैं साइकिलों के माध्यम से हमारे यहाँ हजारों हजार के माध्यम से चार बजे से और ये जब तक लोग आते रहेंगे तब तक ये चलते रहेगा और ये बरसों का मेरा कार्यक्रम है